नमस्कार साथियों, आज आपकी वजह से सर सक्सेस हम तो आपके चैनल में बहुत बड़ा सपोर्ट है। लास्ट तक आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया। अगर एमडी क्लासेस ना होते सत्यम सर का मंजिल दर्ज ना होता शायद मैं यहाँ पे नहीं होता। आपने टेस्ट सीरीज डाली वो सबसे जो मैं कनेक्ट हुआ उसकी वजह से मैं आज भी यहाँ पर पेपर भी इसी लेवल का आया जिस हिसाब से आपने बनाया। मैं भी जैसे बुक को लेकर नहीं सकते थे तो आपके वीडियो मैं स्टेशन पे बैठे आपकी वीडियो देखते रहते। चलिए सबसे पहले तो आपको पता है कि CBT 1 में आपने क्वालिफाई कर लिया है और अब CBT 2 की बारी है। मैं एमडी क्लासेस से तो मतलब 2 साल से जुड़ा हुआ हूँ गाइडेंस के लिए। सारा A to Z आप लोग से प्रीवियस ईयर देख के किए। मैं एमडी क्लासेस बहुत पहले से जुड़ा हुआ हूँ। टेक्नीशियन ग्रेड 3 की भी तैयारी आपसे की थी और उसके बाद NTPC में मैं आपके इंस्टीट्यूट से कर रहा हूँ।